વિકાસ ગોપીકિશન પેરીવાલ સાથે કરાવાયા હતા લગ્નના આઠેક મહિના પછી વિકાસ મધુલિકાને તારા પિતાએ આપેલા એક લાખ રૂપિયામાં તો ખાલી બાથરૂમ જ બની શકે એમ કહી મહેણાંટૂણા મારવા માંડ્યા હતા સોફ્ટવેર એન્જિનિયર મધુલિકા લગ્નના એકાદ વર્ષ બાદ વરાછાની રામકૃષ્ણ સોસાયટીમાં આવેલી નોવેટર ટેકનોલોજી કંપનીમાં માસિક એંસી હજાર પગારથી નોકરી કરવા માંડી હતી

હવે તે વધુ કઈ જ સહન કરવાની તેનામાં તાકાત નથી બચી છેલ્લે તેમણે પતિને વિનંતી પણ કરી છે કે તેમના પિયરમાંથી આવેલા દાગીના તેમના પિતાને આપી દે તેની નાની બહેન માટે કામ લાગી જશે આ એક મેસેજ જ દર્દ છલકાઈ રહ્યું છે આપ જોઈ રહ્યા છો ગુજરાત સૌથી પહેલા ખબર આપતી સુરત એક્સપ્રેસ ન્યૂઝ ચેનલ ડાયરેક્ટર રાજેશ પ્રકારની ઘટના સાથે वो आकाश दर्शन से सिक्स फ्लोर से गिर गई और फिर मुझे तो बुलाया नहीं ऐसे तो हल्की जुखाम और लूज मोशन में भी मुझे फ़ोन आ जाता है कि मम्मी मधु बीमार है लेकिन न न उस दिन तो मुझे नहीं बुलाया और मुझे बिल्कुल भी पता नहीं चला कि वो कब गिरी क्या हुआ क्या नहीं हुआ सब कहते हैं कि थर्टी मिनट्स तक वहीं थी पर मुझे नहीं बुलाया ये जो हादसा हुआ है इसको लेकर आप क्या कहोगे आपको क्या लग रहा है मुझे लगता है कि उसकी सास और विकास का पूरा प्रेशर है उसके उसके ऊपर उनकी वजह से ही कुछ हुआ है जो हुआ है तो इस बारे में आपने पुलिस को जान की दी पुलिस आपको किस तरह का जवाब दे रही है पुलिस सपोर्ट कर रही है इन्वेस्टिगेशन कर कर रही है जी और इसको लेकर जो इतना बड़ा हादसा हुआ है आपकी बच्ची के साथ तो आप किस तरह की मांग करना चाहोगे प्रशासन से प्लीज जस्टिस मधुलिका के लिए जीते जी तो नहीं शांति मिली उसको उस घर में पर मैं अब शांति देना चाहती हूँ उसको लड़की का आपकी क्या स्वभाव था किस तरीका की थी वो वो जरा बारे में बताइए ऐसा कर सकती थी जो आत्महत्या उसने बिल्कुल भी नहीं, बिल्कुल भी भी नहीं नहीं बहुत होशियार थी बहुत टैलेंटेड थी कंप्यूटर इंजीनियर थी रैंकर लड़की थी मेरी थी। पहले कोटा में रही मुंबई में रही बेंगलोर पुणे सब जगह रहती थी उसकी कंपनी से पूछिए वो बेस्ट इम्प्लॉय का अवार्ड भी मिला था उसे तो आपको क्या लग रहा है टॉर्चरिंग की वजह से इसने इस तरह का जो शादी की ना तो शादी में बहुत इन्वॉल्व हो गई थी वो और वो कहती थी कि मैं ना यहाँ के रीति रिवाज सीखूंगी घर का काम सीखूंगी पर फिर उसके घर वाले उसको नौकरी के लिए प्रेशर डालने लगे कि वो नौकरी करेगी तो घर में पैसा आएगा हस्बैंड हस्बैंड को पैसा चाहिए था और यहाँ से डिमांड करते थे तो कभी तो हम फुलफिल करते थे कभी हम फुलफिल नहीं कर पाते थे तो वो बोली कि ठीक है मैं नौकरी करती हूँ तब शायद तुम्हारी डिमांड फुलफिल हो जाएगी तो वो उसने नौकरी स्टार्ट की यहाँ पे सास को घर का काम पूरा चाहिए वहाँ पे हस्बैंड को पैसा भी चाहिए वो दोनों बराबर बैलेंस कर रही थी फिर यहाँ से कुछ डिमांड होता तो वो ऑब्जेक्ट करती थी इस चीज़ का फिर दोनों की खूब लड़ाई होती थी अच्छा वो परेशान से कभी की थी उसने हाँ की थी टॉर्चर में किस तरीके का टॉर्चर करता था वो फिजिकल वॉलेंस मारता भी था और मेंटली टॉर्चर तो हाई लेवल एकदम आपकी मांग क्या है हाँ आपकी मांग क्या है जस्टिस चाहिए मुझे मधुलिका के लिए